अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, बाबा जी एवरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। मैं मोहम्मद हुसैन मीर बाबा जी एवरी की तरफ से उम्मीद है आप और आपके बर्ड्स खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, जैसा कि पिछली वीडियोस में आपको बाबा जी एवरी के सीज़न 2023 और 2024 के जो ब्रीडिंग प्रोग्रेस थी वो दिखाई गई थी, और उसी के साथ साथ रिसेंट वीडियो एक अपलोड हमने की थी, उसमें आप दोस्तों के लिए हमने एक जो ब्रीडिंग बुक होती है उसको हमने लॉन्च किया था कि वो आप लोगों को फ्री में मिल सकती है। अगर किसी ने वो वीडियोस नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके ये वाली वीडियोस लाजमी देखें। तो बढ़ते हैं आज की टॉपिक की तरफ। तो आज की वीडियो में आपको बाबा जी एवरी की यूनिक ब्लड लाइन के यूनिक चिक्स आप लोगों के सामने पेश किए जा रहे हैं। सीज़न 2023 और 2024 के जो चिक्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह से फर्स्ट क्लच के और कुछ सेकंड क्लच के जो हैं सेल्फ हो चुके हैं, जिनमें अल्बाइनो ब्लैक आई, स्प्लिट रेड आइज़ और अल्बाइनो रेड आइज़, इसके अलावा पार्ब्लू पेस्टलिनोज, ब्लू पेस्टलिनोज और ऑपलाइंस और फिशेस वगैरह भी मौजूद हैं। चिक्स परचेज करने के लिए स्क्रीन पर मौजूद बाबा जी एवरी के व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कांटेक्ट करें, ब्रॉडकास्ट लिस्ट में भी शामिल हों, ठीक है, ताकि आपको मज़ीद डेली अपडेट्स भी मिलती रहें ब्रॉडकास्ट लिस्ट में शामिल होकर। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो तक के लिए आप सबसे इजाज़त चाहेंगे और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।